हिंदी स्टूडेंट्स, आई होप यू ऑल आर फाइन एंड एंजॉयिंग दीज अनएक्सपेक्टेड वेकेशंस। इन अवर लास्ट वीडियो वी हैव डिस्कस दैट चैप्टर वन इंट्रोड्यूसिंग इंडियन सोसाइटी, इट वॉज एन इंट्रोडक्टरी चैप्टर एंड वी हैव डिस्कस्ड सोशल स्ट्रक्चर, सेल्फ रिफ्लेक्सिविटी, कॉलोनियल रूल एंड नेशनलिज्म। टूडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट द न्यू चैप्टर, चैप्टर टू, द डेमोग्राफिक स्ट्रक्चर ऑफ द इंडियन सोसाइटी। इन दिस चैप्टर, एज यू नो, India is second most populous country in the world. So this chapter tries to tackle some questions like question number 1, what are the ways in which sociologists and demographers study a population? Question number 2, which social aspect of the population are significant? And question number 3, is our population simply an obstacle to develop or it helps in development? So we start the chapter. First of all, I define you the word demography. Demography word, it is a Greek term. It is a Greek term and composed of two words, demos plus graphian. Demos means people or population, and graphian means describe. So the meaning of the word demography is a systematic study of population. What is a demography? Is a systematic study of population. Now demography has two types. Number 1, formal. Number 2, social. Formal, which is largely quantitative field. Just like birth rate, death rate. And in social, which focus economic, social, political aspects of population. It is quantitative, but it is not quantitative. ठीक है, demography has two types, formal and social. Formal is quantitative and social is not quantitative. Okay? अब इस चैप्टर में कुछ ऐसी डेफिनेशन है जो थ्रू आउट द चैप्टर आएंगी और बेसिकली सबकी एक ही डेफिनेशन रन करती है, जो कि है टोटल नंबर ऑफ डेथ्स बर्थ्स इन अ पर्टिकुलर एरिया पर 1000 पॉपुलेशन. अब हमारा बर्थ रेट कैसे निकलेगा? द टोटल नंबर ऑफ बर्थ इन अ पर्टिकुलर एरिया पर 1000 पॉपुलेशन. ऐसे ही डेथ रेट निकालना है, द नंबर ऑफ डेथ्स इन अ पर्टिकुलर एरिया पर 1000 पॉपुलेशन. नाउ आई गिव यू एग्जांपल हियर, सो वॉच इट. व्हाट डू वी मीन व्हेन वी टॉक अबाउट बर्थ रेट एंड डेथ रेट? वेल, बर्थ रेट रेफर्स टू द नंबर ऑफ बेबीज बोर्न ईच ईयर. इन द पास्ट, पुअर सैनिटेशन, न्यूट्रिशन एंड हेल्थ केयर कॉज्ड मेनी चिल्ड्रन टू डाई. More than 50% of the world's population now live in cities where people may find better living conditions. Access to family planning and education tend to result in women having fewer babies.
Today, many young couples postpone parenthood until they feel ready. In some cases, they decide not to have any children. Death rate refers to the number of deaths each year. Some key factors that have reduced death rates are clean water, improved living conditions, health services, and agriculture production. Disasters and epidemics can dramatically increase death rates. The resulting difference between birth and death rates is called natural increase. So I think through this video, you understand the birth rate and the death rate clearly. Now suicide rate. Suicide rate kaise nikalta hai? Total number of suicide in a particular area per 1000 names mein lete hain 100,000 population. Theek hai? The fertility rate. The fertility rate refers to the number of live births per 1000 women in the childbearing age group. The age is 15 to 49 years. अब fertility rate में जितनी महिलाएं बच्चा जन्म दे सकती हैं उस particular area में और actual में कितनी महिलाओं ने जन्म दिया है तो total number of fertile women in a particular area per 1000 पॉपुलेशन ऐसे हमारा फर्टिलिटी रेट निकलता है. द इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट द नंबर ऑफ डेथ ऑफ बेबीज बिफोर द एज ऑफ वन ईयर पर 1000 लाइव बर्थ. अब जितने बच्चे एक साल की उम्र में मर जाते हैं एक साल की उम्र से पहले मर जाते हैं तो टोटल नंबर ऑफ द बेबीज ऑफ बिफोर द एज ऑफ वन ईयर इन अ पर्टिकुलर एरिया पर 1000 पॉपुलेशन ऐसे हमारा इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट निकलता है. द मेटरनल मॉर्टेलिटी रेट द नंबर ऑफ वुमन हु डाई इन चाइल्ड बर्थ कितनी महिलाएं ऐसी हैं उस पर्टिकुलर एरिया में जो बच्चों को जन्म देते समय मर गई हैं. तो टोटल नंबर ऑफ वुमन who die in childbirth in a particular area per 1000 population ऐसे हमारा maternal mortality rate निकलता है. sex ratio अब sex ratio refers to the number of females 1000 males in a given area at specified time period. sex ratio में कितनी महिलाएं मतलब कि 1000 पुरुषों पर कितनी महिलाएं हैं तो हमारे यहाँ पे क्या है 943 to 952 महिलाएं हैं पर 1000 मेल्स के ऊपर. ठीक है. नाउ ग्रोथ रेट इट रेफर्स टू द डिफरेंस बिटवीन द बर्थ रेट एंड द डेथ रेट व्हेन इट ग्रोज इज जीरो देन वी से द पॉपुलेशन हैज स्टेबलाइज्ड और हैज रीच द रिप्लेसमेंट लेवल. जब अगर हमारा बर्थ रेट भी हाई हो जाएगा और हमारा अगर डेथ रेट भी हाई हो जाएगा तो भी हमारी पॉपुलेशन ग्रो नहीं करेगी और अगर हमारा डेथ लेवल भी जीरो हो जाएगा और हमारा बर्थ लेवल भी जीरो हो जाएगा तो भी हमारी जो पॉपुलेशन है वो ग्रो नहीं करेगी. लेकिन अगर हमारा इसको हम रिप्लेसमेंट लेवल से समझ सकते हैं तो मैं आपको समझाती हूँ भी. देखिए रिप्लेसमेंट लेवल का हम रेफरेंस देख सकते हैं यहाँ पे. देखिए ये मेल है और ये फीमेल है वुमन है. ठीक है. ये दोनों और ये इन दोनों के बच्चे हैं है ना. अब अगर ये दोनों मर जाते हैं तो इनकी जगह ये दोनों ले लेंगे. ठीक है. तो ये भी जीरो हो गया ये भी जीरो हो गया. इट मींस जो हमारा ग्रोथ रेट है वो रिप्लेसमेंट लेवल पे है क्योंकि इनकी ये मर गए हैं और इनकी जगह इन्होंने ले ली. लेकिन अगर इन दोनों के दो बच्चे और होते है ना तो क्या होता. गए तो दो हैं डेथ तो दो की हुई है लेकिन उनकी जगह इन चारों ने ली है तो हमारा जो बर्थ रेट जो हमारा ग्रोथ रेट है वो रिप्लेसमेंट लेवल पे नहीं होता. नाउ अंडरस्टैंड दिस. नाउ डिपेंडेंसी रेशियो. डिपेंडेंसी रेशियो हर पॉपुलेशन में दो तरीके के रेशियो होते हैं. एक होता है वर्क फोर्स और एक होता है डिपेंडेंसी रेशियो. इट इज अ मेजर
comparing the portion of a population which is composed of dependents with the portion that is in the working age of group. ठीक है, दो तरीके के हर जगह क्या होते हैं. नेक्स्ट इज डिपेंडेंसी रेशियो इज अ मेजर कंपेयरिंग द पोर्शन ऑफ अ पॉपुलेशन विच इज कम्पोज ऑफ डिपेंडेंट्स विद द पोर्शन दैट इज इन द वर्किंग एज ग्रुप. अब हर पॉपुलेशन में दो तरीके के रेशो होते हैं. एक होता है डिपेंडेंसी रेशियो और एक होता है वर्किंग फोर्स. वर्किंग फोर्स में हम इसमें हमने क्या बोलिए एज ग्रुप लिया हुआ है 15 to 64 जो हमारे इंडिया में हुए हैं. जो इस तो जो 15 ईयर्स से पहले के बच्चे होते हैं वो भी काम नहीं कर सकते और जो 64 की एज के बाद के जो लोग होते हैं वो भी रिटायर हो जाते हैं, है ना. इसलिए ये जो लेवल होता है ये वाला वो 15 ईयर के बच्चे और 64 ईयर के बाद के जो बुजुर्ग होते हैं ये डिपेंडेंसी रेशियो में आते हैं, है ना. और ये वाला जो ग्रुप होता है ये आता है वर्किंग फोर्स में. जो इसीलिए हमारे इंडिया को यंग इंडिया कहा जाता है क्योंकि हमारे यहाँ इस एज ग्रुप के लोग सबसे ज्यादा पाए जाते हैं. इसके बाद एक और पॉइंट है वो है स्टेरिलाइजेशन. वो मैं आपको ओरली बता देती हूँ, ठीक है. स्टेरिलाइजेशन एक कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है. इसमें दो तरीके के मेथड होते हैं, वैसिकटॉमी और ट्यूबिकटॉमी. वैसिकटॉमी मेल के लिए एक पॉपुलेशन कंट्रोल करने का मेथड है और ट्यूबिकटॉमी फीमेल के लिए पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड है. ओके, नाउ वी स्टडीइंग द थ्योरीज ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ. द फर्स्ट एंड द इम्पोर्टेंट थ्योरी इज द मैल्थ्यूजियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ. Before discussing the theory, we will know something about Malthus. His full name is Thomas Robert Malthus. He is the English political economist and the professor of history and political economy at the East India Company College, London. His theory of population outlined in his book Essay on Population, 1798. And his theory has a negative aspect. He argued that human population tend to grow at the much faster rate than the rate at which the means of human subsistence like food, clothing and other agriculture based products can grow. According to him, the rate of population growth is faster than the rate of agriculture grow. He said that human population rises according to geometric progression like 2, 4, 8, 16, 32 and according to him agriculture produce grow according to arithmetic progression like 2, 4, 6, 8, 10. So according to the Malthus, क्योंकि human population हमेशा agriculture produce से ग्रोथ में ज्यादा रहती है, इसलिए उन्होंने जो इंक्रीज करने के लिए प्रॉस्पर्टी को इंक्रीज करने के लिए जो वे बताया था वो उन्होंने कहा था कि ओनली वे इज कंट्रोलिंग द ग्रोथ ऑफ पॉपुलेशन. और पॉपुलेशन को ग्रोथ करने के लिए उन्होंने टू चेक्स बताए थे. फर्स्ट इज प्रिवेंटिव चेक, सेकेंड इज पॉजिटिव चेक्स. प्रिवेंटिव चेक्स इंक्लूड्स पोस्टपोनिंग मैरिज एंड सेलिब्रेसी एंड द पॉजिटिव चेक्स इज फेमिनाइज डिसीज और आप कह सकते हैं कि अर्थक्वेक या कोई भी नेचुरल डिजास्टर. जो प्रिवेंटिव चेक्स होते हैं क्योंकि वो ह्यूमन बीइंग के अंडर कंट्रोल रहते हैं तो दे आर नॉट वेरी रिलायबल. जस्ट लाइक ह्यूमन जो साइकोलॉजी होती है उसके अकॉर्डिंग भी किसी ह्यूमन बीइंग को कोई भी हैबिट को मेंटेन करने के लिए टाइम लगता है तो ये ज्यादा रिलायबल नहीं लगे मैल्थ्यूज को. तो उन्होंने पॉजिटिव चेक्स के प्रति जो अपना वो विश्वास वो इसके प्रति ज्यादा दिखाते थे कि जो इम्बेलेंस हो जाता है फूड सप्लाई का और ह्यूमन पॉपुलेशन का उसको नेचर खुद ही बैलेंस करती है. किसके थ्रू? नेचुरल डिजास्टर हो गए, डिसीज हो गई, कोई महामारी आ गई, वो सारे में फैल गई और काफी लोग उससे मर गए. तो इस तरीके से उन्होंने टू चेक्स बताए हैं, प्रिवेंटिव चेक्स और पॉजिटिव चेक्स. अब हम ये जो इसकी थ्योरी है मैल्थ्यूज की, इसको हम एक समरी में आपको मैं दिखाती हूँ. देखिए मैल्थ्यूजियन थ्योरी,
पॉपुलेशन इंक्रीज, पॉपुलेशन इंक्रीज, फूड सप्लाई पॉपुलेशन जो इंक्रीज हो रही है कौन से वे में हो रही है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में, फूड सप्लाई कौन से वे में हो रही है एंड अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में, क्या लीड कर रहे हैं वो इम्बेलेंस एंड ओवर पॉपुलेशन में लीड हो रही है और करेक्ट किसके द्वारा की जा रही है, प्रिवेंटिव चेक्स और पॉजिटिव चेक्स। प्रिवेंटिव चेक्स लेट मैरिज, सेलिबेसी और पॉजिटिव चेक्स डिसीज और अर्थक्वेक या एनी नेचुरल डिजास्टर। इसको आप अगर किस एग्जाम में भी आप इस तरीके का एक चार्ट बना के इसको शो कर सकते हैं। अब हम देखते हैं, नाउ वी विल सी द पॉजिटिव और निगेटिव एस्पेक्ट्स ऑफ दिस थ्योरी। तो फर्स्ट इज गेव द एग्जाम्पल ऑफ पॉपुलेशन ग्रोथ ऑफ यूरोप, सेकेंड इज द थ्योरी एक्टेड एज एन आईज ओपनर एज टू नीड टू स्टॉप द ग्रोथ रेट ऑफ द पॉपुलेशन। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूंगी कि कोई भी थ्योरी जो होती है वो उस टाइम का सोशल इकोनॉमिक और पॉलिटिकल रिफ्लेक्शन उसके अंदर आपको शो होता है ना। तो इस थ्योरी के माध्यम से जो मैल्थ्यूज है उसने ये शो करने की कोशिश की है कि देर इज अ नीड टू स्टॉप द ग्रोथ रेट ऑफ पॉपुलेशन। ये इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट है। निगेटिव एस्पेक्ट, फर्स्ट इज मैथमेटिकल फॉर्म ऑफ थ्योरी माइट बी रॉन्ग मे बी, सेकेंड इज एनहेंसमेंट ऑफ एग्रीकल्चर लैंड एस्पेक्ट वॉज निगलेक्टेड, कि जो दूसरे एस्पेक्ट जो थे एग्रीकल्चर इन्हेंसमेंट के वो इन्होंने निगलेक्ट किए हैं। थर्ड इज ही इम्फेसाइज ओनली ऑन फूड ग्रेन्स एंड इग्नोर्ड अदर सप्लाई ऑफ फूड। जो क्रिटिक्स जो थे उन्होंने कहा है कि उन लोगों जो मैल्थ्यूज थे उन्होंने केवल फूड ग्रेन्स पर ही एम्फेसाइज किया है और उन्होंने अदर सप्लाईज जो है फूड की उनको इग्नोर कर दिया है, जो कि कौन कौन सी है, मीट हुआ, जो एनिमल से हमें जो फूड मिलता है उसको इन्होंने पूरी तरीके से निगलेक्ट कर दिया है। नाउ कंक्लूजन, इन स्पाइट ऑफ ऑल क्रिटिसिज्म मैल्थ्यूजियन थ्योरी ऑफ पॉपुलेशन हैज बीन सक्सेसफुल इन हाईलाइटिंग द अर्जेंसी ऑफ मेंटेनिंग अ बैलेंस रिलेशनशिप बिटवीन पॉपुलेशन एंड फूड सप्लाई। सारी जितने भी इनके इस थ्योरी को जिसने भी क्रिटिसाइज किया है, जिन सोशियोलॉजिस्ट ने, फिर भी जो मैल्थ्यूजियन की थ्योरी है वो इस चीज में सक्सेसफुल हुई है, इस चीज को हाईलाइट करने में सक्सेसफुल हुई है कि हमें मेंटेन करना पड़ेगा रिलेशनशिप किसकी, फूड सप्लाई और पॉपुलेशन ग्रोथ की, अदरवाइज जो ह्यूमैनिटी है वो स्टारवेशन और पॉवर्टी में आ जाएगी। सेकेंड, अनदर कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ मैल्थ्यूजियन मैल्थ्यूज वॉज टू ब्रिंग द स्टडी ऑफ पॉपुलेशन इन टू द फोल्ड ऑफ सोशल साइंसेज। और दूसरा कॉन्ट्रीब्यूशन जो मैल्थ्यूज की थ्योरी का रहा है वो ये रहा है कि इन्होंने ये पॉपुलेशन की थ्योरी को फर्स्टली जो सोशल साइंसेज में इंक्लूड किया था वो उसका श्रेय जो जाता है वो मैल्थ्यूज को ही जाता है। नाउ वी विल कंटिन्यू दिस चैप्टर इन नेक्स्ट वीडियो। ओके, जय हिंद, बाय बाय।